ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सबसे पहली चीज़ ये है, इसके बाद बाकी चीज़ें जो है वो साथ-साथ आएँगी। इसके बाद मैंने एलसीडीज़ हैंग करनी थी तो उसका काम स्टार्ट किया। मेरे पास टोटली 3 एलसीडीज़ थीं, 2 मैंने अपने मेन कंप्यूटर के साथ लगानी थीं और एक जाएगी मेरे उबंटू के सर्वर के साथ जिसमें मेरी फाइल्स वगैरह और हर चीज़ ड्राइव वगैरह आएगी। वो सर्वर भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट था तो उसके लिए भी एक एलसीडी होना ज़रूरी थी। तो काम करते-करते भई मैंने नोटिस ही नहीं किया कि मेरे फ़ोन की एक तो चार्जिंग ख़त्म हो गई है और दूसरा स्टोरेज भी टोटली फुल हो गई है। और मुझे तब पता चला है जब मैंने अपना सारा काम तकरीबन फ़िनिश कर लिया था, एलसीडीज़ वगैरह हैंग कर ली थी और काम मेरा बस फ़िनिश होने वाला था। बाकी यार यहाँ तक मेरा मेन कंप्यूटर का जो काम था वो फ़िनिश हो गया था। इसके बाद सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट काम का प्रोसेस आता है जो कि है अपना सर्वर रेडी करना, उसको चलाना।